ये ब्रेड खाकर आपको कैंसर हो सकता है। 2016 में इंडिया ने पोटेशियम ब्रोमाइड को ब्रेड में यूज करना बैन कर दिया क्योंकि ये एक कैंसर कॉजिंग इंग्रेडिएंट था। सोचिए 1990 से लेकर 2016 तक ये इंग्रेडिएंट हमारे डेली डाइट में छुपा हुआ था। हमारी एक पूरी जनरेशन इस ब्रेड को खा के बड़ी हुई है। अगर उनमें से कल किसी को कैंसर होगा तो जिम्मेदार कौन होगा? हर साल नए रिसर्च पब्लिश होते हैं, नई स्टडीज पब्लिश होती है और ऐसे कई इंग्रेडिएंट्स बैन हो जाते हैं। तो सवाल ये है कि आखिर भरोसा करे तो करे किस पर? भरोसा सिर्फ उसी खाने पे किया जा सकता है जिसका हर एक इंग्रेडिएंट टाइम टेस्टेड हो, जो हमारे दादा दादी नाना नानी कई सालों से खाते आ रहे हो। इसीलिए हमने एक छोटा सा ब्रांड स्टार्ट किया है, भाभूमा की रसोई, और उसमें हम ये दो प्रोडक्ट बनाते हैं, ड्राई फ्रूट डिलाइट एंड मिलेट डिलाइट, जिसमें ना ही कोई आर्टिफिशियल शुगर है ना कोई प्रिजर्वेटिव्स और इसके सारे इंग्रेडिएंट्स टाइम टेस्टेड है।